अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। गाइज़, मेरा नाम है मीर सफ़ीउल्लाह मरी बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सफ़ीउल्लाह एडिटिंग। तो गाइज़, मोस्ट वेलकम करता हूँ मैं अपने और आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल सफ़ीउल्लाह एडिटिंग में। यार, मुझे बहुत सारे दोस्त कमेंट्स कर रहे थे कि यार स्नैक वालों ने एक नया इवेंट लॉन्च किया है जिसमें वो दे रहे हैं जो कुछ पैसे देने को मिल रहे हैं और आईफोन 12 प्रो मैक्स 3 बंदों को देने को मिल रहे हैं। तो गाइज़, आप उसने कहा कि आप हमें भी यार कोई ऐसी तरीका बताओ जिसके ज़रिए हम भी इस इवेंट में जो है शामिल हो सकें। आप इस इवेंट में कैसे शामिल हो सकते हो और आप कैसे पैसे कमा सकते हो इस इवेंट के थ्रू, आप जो है कैसे विन कर सकते हो आईफोन 12 प्रो मैक्स। तो गाइज़, इस वीडियो को कम्प्लीटली वॉच करें। अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पे नए हो तो काइंडली यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को एक लाइक कर देना। यार, मेरे चैनल पे कुछ ऐसे बंदे हैं जिन्होंने अभी तक बेल घंटी को अभी तक प्रेस नहीं किया, तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप चैनल को अनसब्सक्राइब करके दोबारा सब्सक्राइब करके बेल घंटी को लाजमी प्रेस कर देना। इससे क्या होता है कि हमारी जो भी वीडियो आता है उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा, ताकि आप हमारी वीडियो को सबसे पहले देखकर और उस ट्रिक को इस्तेमाल करके आप फ़ायदा ले सको। तो गाइस, चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। आप जो है कैसे इस यानी कि इवेंट में शामिल हो सकते हो, आप जो है किस तरीके से आप आईफोन 12 प्रो मैक्स और मज़ीद पैसे हासिल कर सकते हो। तो यहाँ पर देख सकते हो गाइज़, ये मेरा सेकंड अकाउंट है जिसका नाम है सफ़ीउल्लाह ट्रिक। मेरा जो रियल अकाउंट है स्नैक का वो है ये। यहाँ पर देख सकते हो 6,16,000 इस पर फैंस हैं और यहाँ पर आप इनकी वीडियो भी चेक कर सकते हो। मैं यहाँ पर इसीलिए ये अकाउंट ओपन नहीं किया क्योंकि इसके बहुत सारे वीडियो हैं जो कि स्नैक वालों ने न्यू अपडेट दिया है जिसमें बहुत उन्होंने गंद की है। अब यार, आप खुद भी समझदार हो, स्नैक एप्लीकेशन को मार्केट में आए हुए 4 से 3 महीने भी नहीं हुए। इन्होंने अपनी पॉलिसी को इतना सख्त किया है कि थोड़ी भी वायलेशन बंदा कर लेता है तो उसकी वीडियो यानी कि अकाउंट के पूरे वीडियो प्राइवेट हो जाते हैं और अकाउंट का बेड़ा गर्क कर देते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो मेरे अकाउंट को इतनी अच्छी तरीके से जा रहा है। 1 मंथ से पहले मैंने इस पर 16 यानी कि 6,16,000 फैंस हासिल किए हैं। तो आप सोच सकते हो 2 मंथ के अंदर मैं 1 मिलियन तक से भी ज़्यादा पहुंच सकता था। लेकिन स्नैक वालों ने ये एक नया जो है गलत अपडेट दिया है जिसमें हमारी हर वीडियो को प्राइवेट किया जाता है। जो भी वीडियो वायरल जाता है उसको प्राइवेट कर दिया जाता है। तो गाइज़, आप इवेंट में कैसे शामिल हो सकते हो, इसके लिए गाइज़ आपको यहाँ पर इस सिक्कों के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सिक्कों के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा पेज खुल के आ जाएगा। तो गाइज़, यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास ये पेज आ चुका है। यहाँ पर आपको देख सकते हो 3 ऑप्शन देने को मिल रहे हैं। सुपर बोनस ऑफ़र, इनवाइट 10 फ्रेंड्स एंड अर्न 12,000, ठीक है। और दूसरा है विन अप टू RS 30,000 एवरी वीक जुलाई 4 जुलाई 10, यानी कि ये बोल रहे हैं आप जो है हासिल कर सकते हो एक हफ़्ते के अंदर 30,000 रुपया। ये जो है इवेंट है 4 जुलाई से लेके 10 जुलाई तक है। और ये आप देख सकते हो विन आईफोन 12 प्रो एंड कैश रिवार्ड्स 10 जुलाई पॉइंट 16 जुलाई, यानी कि ये बोल रहे हैं आप हासिल कर सकते हो आईफोन 12 प्रो मैक्स और कैश इस रिवार्ड से। ये रिवार्ड है 10 जुलाई से लेके 16 जुलाई तक है। तो गाइज़, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद गाइज़ यहाँ पर ये बोल रहे हैं आईफोन 12 प्रो मैक्स एंड कैश रिवार्ड। यहाँ पर ये बोल रहे हैं विन आईफोन 12 प्रो मैक्स एंड कैश रिवार्ड। ये जो है 10 जुलाई से लेकर है 16 जुलाई तक, ठीक है। आप इस रिवार्ड में हिस्सा ले सकते हो, बिल्कुल ले सकते हो। यहाँ पर देख सकते हो मेरे जो पहले वाले रिवार्ड पे यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो मेरी जो अकाउंट है वो जो है यानी कि 4 नंबर पे आ चुका है जिससे मुझे मिले हैं 60,000 रुपये, ठीक है। अब जो एक नया रिवार्ड चल रहा है यहाँ पर देख सकते हो मेरा जो अकाउंट है 6 नंबर पे आ चुका है जिसमें मैंने 266 इन्वाइट किए हैं जिस पे मुझे 50,000 देने को मिल रहे हैं। तो गाइज़, आप इसके अंदर जो है कैसे शामिल हो सकते हो, इसके लिए गाइज़ यहाँ पर आपको जो है गो के बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ये वाला कोड बाइंड कर देना है। यहाँ पर देख सकते हो 132 763 466, ये कोड आप देख सकते हो। ये कोड सिंपली से आपको लगा देना है, ठीक है। उसके बाद आपको इसको बाइंड नो कर देना है, ठीक है। आप जैसे ही बाइंड नो कर दोगे तो आप जो है इस रिवार्ड का हिस्सा बन सकते हो, ठीक है।
यानी कि आप हिस्सा बन जाओगे उसी टाइम। बाकी जो है आपको यहाँ पर इनवाइट करने पड़ेंगे, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो मेरा सेकंड अकाउंट के 2 इनवाइट हो चुके हैं, 2 इनवाइट पे यहाँ पर शामिल ही नहीं होता है, ठीक है। बाकी मेरा जो ये अकाउंट है ये यहाँ पर शामिल हो चुका है, ठीक है। इसके लिए गाइज आपको क्या करना पड़ेगा, स्नैक वाले खुद बोलते हैं कि अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को इनवाइट कर लेते हो तो आपको हम जो है आईफोन 12 प्रो मैक्स देंगे। आपके जितने भी नंबर पे आ जाएगा अकाउंट, मिसाली तौर 2 नंबर 6 नंबर, अगर आप यहाँ पर देख सकते हो 2 नंबर पे आ जाते हो तो आप यहाँ पर देख सकते हो 1 से लेके 2 नंबर पे आप आ जाते हो या 3 नंबर पे आप आ जाते हो तो आपको आईफोन 12 प्रो मैक्स देने को मिल रहा है। अगर आप 4 नंबर 5 नंबर 6 नंबर यहाँ से लेके देख सकते हो, यहाँ पर देख सकते हो, ये जो देख सकते हो यहाँ पर 10 नंबर पे या 11 नंबर पे 10 नंबर पे आप आ चुके हो तो आपको 30,000 देने को मिले हैं। 11 से लेके 100 नंबर अब तक आप आ चुके हो तो आपको यहाँ पर 1500 से लेके 20,000 तक देने को मिल रहे हैं। तो इसी तरीके से गाइज आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आपको इनवाइट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। इनवाइट पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हो तो यहाँ पर आपको अपने ये जो लिंक है, ये लिंक अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को तक शेयर कर देना है। उनको बोलना है कि भाई स्नैक वीडियो एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करें मेरी लिंक के थ्रू। अगर आप डाउनलोड कर लेते हो तो आपको भी अर्निंग हो जाएगी, मेरे को भी अर्निंग हो जाएगी। उसके अलावा गाइज यहाँ पर ये जो कोड देख सकते हो, ये कोड आपको यहाँ पर अपने दोस्तों के साथ बाइंड करवाना है। आप अपने अकाउंट का कोड निकाल के अपने दोस्तों को दे दें। उनको बोलना है भाई गोग पे जाके ये वाला कोड आपको यहाँ पर पुट कर देना है। ये कोड आप देख सकते हो, जैसे कि मैं बोल रहा हूँ ये मेरा कोड है, आपको यहाँ पर इसको बाइंड कर देना है 132 763 466। ये कोड लगा के आपको यहाँ पर बाइंड नो कर देना है। अब जैसे ही वो बाइंड नो कर देंगे तो आपकी यानी कि यहाँ पर एक जो है इनवाइट बन जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो एक इनवाइट बन जाएगा। इसी तरीके से गाइज आप जितने भी इनवाइट करोगे, 20 करोगे, 50 करोगे, 1000 करोगे, 2000 करोगे तो आपकी इवेंट यहाँ पर काउंट होते जाएंगे। और जितने इनवाइट यहाँ पर देख सकते हो, इसने 44 इनवाइट किए हैं और इसको 35,000 देने को मिल रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो इसने भी 44 इनवाइट किए, इसको भी 35,000 और इसको भी 35,000। ये तीनों को यहाँ पर देख सकते हो 35,000 देने को मिल रहे हैं। तो गाइज आप भी इसी तरीके से जो है हासिल कर सकते हो आईफोन 12 प्रो मैक्स और मज़ीद कैश। तो यही थी आज की वीडियो। अगर पसंद आया तो लाइक कर दे, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। ओके, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर, कीप स्माइल, कीप वॉचिंग।